जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर के आईसीयू में लगी आग। हादसे में 6 मरीजों की मौत। ओडिशा के कटक में 2 समुदायों के बीच हिंसा के बाद तनाव। 13 थानों में 36 घंटे के लिए लगाया गया कर्फ्यू। 24 घंटे के लिए इंटरनेट सेवा बंद। हिंसा के विरोध में वीएचपी का आज बंद। तेजस्वी यादव के आवास पर महागठबंधन की बैठक हुई। सीएम फेस और सीट शेयरिंग सब कुछ तय, जल्द होगा ऐलान। एनडीए में भी सीट बंटवारे को लेकर हलचल हुई तेज। बीजेपी चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान ने रविवार को जेडीयू के ललन सिंह, जीतन राम मांझी और उपेंद्र कुशवाहा से मुलाकात की। जीतन राम मांझी की 20 से 25 सीटों की मांग। सोनम वांगचुक की रिहाई की मांग वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट आज करेगा सुनवाई। पत्नी ने एनएसए के तहत गिरफ्तारी को चुनौती दी है।